chapter 5 poverty of economic standard 12 commerce. Okay, now we already completed four parts, right? This is I think last topic, that is measures to reduce poverty. Let's start. Measures to reduce poverty. India has taken the following steps to reduce poverty during planning period. To increase agricultural productivity, right? The main कारण क्या था हमारा? हमारा कारण ये था कि population increase हो रहा है, right? Population increase हो रहा है, लेकिन production increase नहीं हो रहा है. तो अगर हम थोड़ा सा production increase करेंगे तो या तो फिर production ज़्यादा increase करें. Population growth rate से जब production या development growth rate अच्छा रहेगा, then only we are on the development path, right? So in India, one of the basic reasons of poverty is low productivity in agriculture. With increase in agricultural productivity and income of agricultural labor, poverty can be with increase in India, one of the basic reasons of poverty is low productivity in agriculture. With increase in agricultural productivity and income of agricultural labor, poverty can be reduced regarding this through public programs. Farmers are informed about the upgraded technology, available resources at reasonable rates, improved infrastructural facilities, maximum price and regulated market for the produce. Development of agriculture will increase productivity per labor. Now also employment opportunities and prices of food grains will decrease. This will be more advantages to the poor and poverty can be reduced. Agriculture is the basic thing. 60 to 70% people or the population of India is dependent on agriculture or they are indulged in agriculture. So agriculture mein agar production increase karenge to kaafi farak padega, right? Wo unka self dependent ho jayenge, un log mein development aa jayega. Development aayega to education unke bachcho ko padhayenge. Education aayega to standard of living increase hoga. This is the way the economy will grow, right? तो ये सारा चीज उनको बताना है, क्योंकि बहुत सारे farmers हमारे uneducated हैं, तो उनको पहले तो latest technology के बारे में upgrade कराना है, उनको latest pesticides है, farm ये क्या बोलते हैं इसको, fertilizers हैं, right? ऐसे बहुत सारे जो हैं उनको बताया जाता है, नए नए technology आए हैं, नए नए techniques आए हैं, उनके बारे में upgrade किया जाता है, so that production increase होए. अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, ये जो प्राइस वाला प्रॉब्लम है, बीच में ब्रोकर आ जाता है, मार्केट ले जाता है, तो फार्मर को कुछ नहीं मिलता है, तो इस बात के लिए डायरेक्ट प्राइस उनको अलॉट किया जाए, सो दैट द मैक्सिमम प्रॉफिट दे गेट. ये सारा चीज़ गवर्नमेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स के थ्रू इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं, राइट? तो दिस इज हाउ इट टेक्स प्लेस. नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट वन, डेवलपमेंट ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री. सही बात है, और सब लोग अंबानी तो हो नहीं सकते हैं कि डायरेक्ट बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट करें, या सबको तुरंत बैंक भरोसा करके लोन भी दे नहीं देगा. तो वी नीड टू स्टार्ट फ्रॉम द स्मॉल स्केल. ये जो स्मॉल स्केल में क्या होता है, इन्वेस्टमेंट भी कम होता है और दो चार लोग को एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है. तो दिस इज हाउ टू इंक्रेज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. इन इंडिया, स्मॉल एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज हैव मेड इमेंस कंट्रीब्यूशन इन द ग्रॉस नेशनल इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट. सो इफ स्मॉल एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज कैन बी डेवलप एंड इंक्रेज, देन पॉवर्टी कैन बी रिड्यूस at a large scale. Development of unorganized sector. Now unorganized sector includes vegetable vendors, masons in construction sector, agricultural laborers, vendors, etc. ये सारे unorganized sector है, बराबर. ये इन लोगों को हमको लगेगा कि छोटे मोटे धंधे कर रहे हैं, लेकिन इन लोगों का इनका जो शेयर जो है ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि number of people are indulged in all this thing. तो ये to improve the conditions of this work, National Commission has recommended to decide working conditions, life insurance, health, old age pension and other social security measures. Moreover, for small and marginal farmers, it is recommended to provide them with irrigation facilities and loan facility. यहाँ तक का help देखो, government ने तो बहुत सारे program लेके आए हैं, लेकिन ये implementation कितना होता है वो important है. Implement भी होता है, लेकिन success जो है थोड़ा, और ये सारे programs एक दो दिन का होता नहीं है. It takes time, right? So let's hope. Use of appropriate tax policy. Next, tax policy ke bare mein. Government uses tax policy to reduce inequality of income and poverty by redistributing the income. Now, to fulfill this objective, the government makes such a policy wherein more tax is imposed on rich class, which can afford the tax, and less tax is imposed on poor class and given tax concession.
This way the government collects a fund by imposing taxes on rich people and makes expenses on welfare-oriented programs for the poor people. As a result, socio-economic conditions of the poor improve and reduction is income inequality and poverty is same. Now, हम गवर्नमेंट से बहुत ही उम्मीदें रखते हैं, राइट? एवरी मिडिल क्लास पीपल, राइट, एवरी मिडिल क्लास पर्सन, सिटीजन ऑलवेज एक्सपेक्ट फ्रॉम गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ये नहीं करती, गवर्नमेंट वो नहीं करती, राइट? गवर्नमेंट क्या क्या करेगी? देखो, बगीचे बनाने हैं, बरोबर, पार्क्स बोलते हैं, फिर उसके बाद एजुकेशन बच्चों को फ्री देना है एज स्टैंडर्ड तक, फिर उसके बाद हॉस्पिटल्स चाहिए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, सो दैट हर गरीब आदमी भी अगर उनका ऑपरेशन हो या उनका इलाज कराना हो फ्री ऑफ कॉस्ट हो सकें. तो ऐसे बहुत सारे काम हैं जो गवर्नमेंट फ्री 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 करते रहते हैं. इवन इलेक्ट्रिसिटी सब्सिडी पे दिया जाता है या तो कभी कभी फ्री दिया जाता है फार्मर्स के लिए, राइट? लेकिन ये सब का मिसयूज भी हो जाता है कभी कभी. अच्छा, ये जो सब करना है तो इसका खर्चा तो होता होगा, गवर्नमेंट को कोई फ्री तो मिलता नहीं है, राइट? टेक्स्ट बुक अगर आप गवर्नमेंट बच्चों को सस्ते भाव में देती है तो बाकी का सारा खर्चा गवर्नमेंट उठा लेती है. अभी ये गवर्नमेंट के पास इनकम आएगा कैसा? तो गवर्नमेंट की जो पूंजी है, जो इनकम है, वो है टैक्स. अब आप बोलोगे टैक्स लेके हमारे पैसे हम पे खर्चा करेंगे? नहीं, ऐसा भी नहीं होता. गवर्नमेंट क्या करती है, एक लेवल तक तो फिक्स करते हैं कि इनसे टैक्स ही लेना है, राइट? जैसे अभी 2 लाख 2.5 लाख तक तो टैक्स ही नहीं लिया जाता है खर्चना. तो मतलब ऑलमोस्ट पुअर क्लास और मोर अबव पुअर क्लास जो है, मिडिल क्लास से जो थोड़े लो हैं, उन लोग तो इससे बाकात हो जाते हैं. सो दैट दे कैन सेव समथिंग एंड दे कैन डेवलप, उनसे टैक्स लिया नहीं जाता है. बाकी रहे जो उससे मिडिल क्लास, उनसे 5% से शुरू करते हैं, 5-10%. लेकिन जो लास्ट टॉप क्लास के होते हैं, सलमान खान हो, शाहरुख खान हो, जो लोग करोड़ों में कमाते हैं, उनसे गवर्नमेंट 33% टैक्स लेती है. क्यों? क्योंकि उनसे लिया जा सकता है, दे आर अर्निंग अ लॉट, सो दे कैन पे देम, सो दैट गवर्नमेंट कैन स्पेंड ऑन दिस टाइप ऑफ प्रोग्राम्स. तो गवर्नमेंट टैक्स में भी ये चीज करते हैं. अब समझ पड़ा? अगर आप इनकम इनइक्वालिटी की बात करते हैं या टैक्स इनइक्वालिटी, इसलिए रखा कि दोनों सो आपस इक्वल हो जाए. तो गवर्नमेंट ट्राइज टू मेक इट इक्वल सो दैट सोशियो इक्वालिटी कम्स टेक्स प्लेस. नेक्स्ट इज राइज इन ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट. नाउ डेवलप्ड नेशंस वेयर लार्ज स्केल इन्वेस्टमेंट इज मेड ऑन एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट हैव वेरी लो लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, एज अ रिजल्ट पॉवर्टी इज लेस. डेवलप्ड नेशन में देखो, लार्ज स्केल इन्वेस्टमेंट इज मेड ऑन एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट, राइट? देयरफॉर दे हैव वेरी लो लेवल ऑफ अनडेवलपमेंट. तो ये स्किल डेवलपमेंट अगर करें तो लोग अपने अपने पाँव पे खड़े रहेंगे, कुछ ना कुछ छोटा मोटा धंधा स्टार्ट कर देंगे, राइट? दैट इज सेल्फ एम्प्लॉयड. तो हाई लेवल ऑफ एजुकेशन सेटिस्फाइज द रिक्वायरमेंट ऑफ वेरियस एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज एंड चॉइसेस अमंग वर्कर. स्किल डेवलपमेंट इंक्रीजेस द प्रोडक्टिविटी ऑफ वर्कर एंड दैट रिफ्लेक्ट्स इन हाई वेजेस. For that, at workplace, continuous investment is required for training and research. Next is goods and services of reasonable rate. Yes, ये भी जरूरी है. अगर ये सब चीज़ें हमको reasonable rate पर मिले तो अच्छी बात है. To provide nutritive food and food security to poor people, it should be made it available at reasonable rates, which will also directly reduce poverty. Under public distribution system, राशन कार्ड की बात करते हैं, राशन दुकान की बात करते हैं, we have ration shop where rural and urban poor are given basic utility goods at a reasonable prices. During drought and scarcity, the responsibility of public distribution system is more to satisfy the basic needs of the poor, right? अभी आप देख लीजिए, pandemic होता है, ये है, तभी तो राशन की दुकान पे almost free cost पे दिया जाता है, so that everyone gets the basic needs, everyone is satisfied with the basic needs, right? The employment program. Now, employment generation and poverty eradication are interrelated, right? Employment and poverty. Employment होगा तो poverty अपने आप निकल जाएगा. Some important employment programs for poverty eradication are as under. Government ने कितने सारे programs लिखे हैं आप देख लीजिए. Self-employment program सबसे पहले. During the 6th 5-year plan, various agencies started different programs for rural poor. All these programs were merged in IRDP on 2nd October 1980. Online answer. The main objective of IRDP is to encourage poor families for self-employment so that they can get more income to rise above the poverty line. This program focused on few special groups, which includes small and marginal farmers, agricultural laborers and rural artisans. ये जो programs बना है किसके लिए बना है? Small and marginal farmers, agricultural laborers के लिए और rural artisans, कारीगरों के लिए. This way IRDP program is known as anti-poverty program,
फॉलोइंग प्रोग्राम्स वेर इंक्लूडेड इन दी सेल्फ डेवलपमेंट प्रोग्राम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम फर्स्ट IRDP इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम TRISEM ट्रेनिंग ऑफ रूरल यूथ एंड फॉर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट DWCRA दैट इज डेवलपमेंट ऑफ वुमन एंड चाइल्ड इन रूरल एरिया MWS मिलियन वेल्थ स्कीम सित्रा से प्लस अप्लाइंग इम्प्रूव टूल किट टू रूरल आर्टिसंस गंगा वेलफेयर स्कीम ये सारे प्रोग्राम्स हैं ये टू रिमूव दी और दी रिड्यूस दी पॉवर्टी ऑन 1 April 1999 IRDP एंड अदर प्रोग्राम्स इंटीग्रेटेड विच इथ इट वेर मर्ज्ड एंड नेम्ड एज सुवर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना राइट ये वन लाइन में आपको पूछ सकते हैं राइट तो अदर प्रोग्राम्स और ये सब मर्ज करके क्या बने तो ये बना सुवर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना अंडर दिस स्कीम इन रूरल एरिया अपार्ट फ्रॉम डेवलपमेंट ऑफ स्मॉल ट्रेड सेल्फ हेल्प ग्रुप्स वेर ऑल्सो प्रोवाइडेड इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज टेक्नोलॉजी लोन फैसिलिटी मार्केट फॉर फाइनल गुड्स टू रूरल पुअर्स वेज एम्प्लॉयमेंट स्कीम वेज एम्प्लॉयमेंट स्कीम दिस प्रोग्राम दिस प्रोग्राम्स आर पार्ट ऑफ द स्ट्रेटजी ऑफ पॉवर्टी इरेडिकेशन and has multiple objectives. In wage employment scheme, focus was on those poor who do not have any other source of income and dense physical labor. These schemes do not only provide self-employment in the slack season, but also provide employment during floods, drought, scarcity, and other natural calamity. Under these schemes, infrastructural services developed in rural area. It is strived that laborer gets should get proper salaries. Wage employment scheme included Jawahar Rojgar Yojana, नेक्स्ट इज एम्प्लॉयमेंट असिस्टेंस स्कीम देखो जैसे ड्रॉट है फैमिन है पेंडेमिक है ऐसा कुछ हो है तभी जॉब होता नहीं है तब गवर्नमेंट इस तरह के स्कीम्स लेके आती हैं इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के नाम से जैसे रोड बनाने का है कुआ खोदना है और ये सब चीज़ों का लेकिन इससे क्या होता है आजू बाजू गाँव वालों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है उनको रोज का वेज मिलता है और इस तरह उनका घर चल सकता है तो दिस इज द मेन पर्पस ऑफ दिस वेज एम्प्लॉयमेंट स्कीम नेक्स्ट इज Prime Minister Rojgar Yojana. In the decade of 90s, employment generation in organized sector was stagnant and in public sector, negative growth was noticed. Right? 90s में क्या हुआ? Organized sector में stagnancy आ गया, मतलब development stop हो गया और public sector में negative growth नीचे बाजू जाने लगा. On the other hand, unemployment rate was rising fast. On this situation, Prime Minister Rojgar Yojana was started for self-employment. With the objective of starting ventures to provide employment to educated unemployed जो भी educate हो जाते हैं जो भी graduate हो जाते हैं उनको self employment के chances दे रही थी government तो government क्या कर रही थी अगर suppose आपको कोई shampoo का project करना है आपको कोई computer class खोलना है तो आपको खाली एक project जैसा बनाना है जाके ये योजना के मुताबिक जाके उनको बताना है submit करना है वो कोई योजना पास होते ही आपको loan दिया जाता है Right, so this is the way they help to make people self-employed, youth self-employed, so that unemployment come ho jaye. Next is National Rural Employment Guarantee Act 2005. In the year 2005, National Employment Guarantee Act was accepted with the objective of creating assets through public construction activities and to provide employment to one person per family of minimum 100 days. Ye गारंटी के साथ देना है राइट टू रूरल एंड अर्बन पुअर एज वेल एज लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज इन 2009 एनरेगा वाज रिफॉर्म्ड एज महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी दैट इज मनरेगा MGRA तो मनरेगा बोलते हैं राइट नाउ हाउसिंग स्कीम इन इंडिया स्टिल अ मेजोरिटी ऑफ पुअर पीपल ड्वेल इन सेमी स्टेबल और टेम्पररी हाउसेस राइट हाउसिंग स्कीम सिंपल लॉजिक है रोटी कपड़ा और मकान रोटी और कपड़ा अगर मिल जाता है तो लास्ट तीसरा आता है मेन मकान तो गवर्नमेंट चाहती है कि कोई भी बंदा राइट उनके सर पे अगर शेल्टर हो तो वो कुछ और सोच सकता है कुछ डेवलपमेंट के बारे में सोच सकता है कुछ बढ़ने के बारे में सोच सकता है राइट तो दिस इज द थिंग तो विद द ऑब्जेक्टिव टू प्रोवाइड प्रॉपर डवेलिंग टू पुअर इन द ईयर 1985-86 इंदिरा आवास योजना वॉज स्टार्टेड फॉर फैमिलीज बिलो पॉवर्टी लाइन एंड शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स मोर ओवर इन 2013-14 राजीव गांधी योजना वॉज इम्प्लीमेंटेड टू इम्प्रूव द हाउसिंग ऑफ दोज हु रिसाइड इन हट्स इन अर्बन एरिया ऑल्सो पुअर पीपल रिसाइड इन स्लम्स वेर दे आर डिप्राइव्ड ऑफ बेसिक फैसिलिटीज ऑफ ड्रिंकिंग वाटर टॉयलेट एंड इलेक्ट्रिसिटी ऐसे एरियाज अर्बन एरियाज में भी हैं जहाँ स्लम एरियाज बोला जाता है तो ड्यू टू इंक्रीजिंग ऑफ फास्ट
प्रॉब्लम ऑफ डवेलिंग इन अर्बन एरिया फ्रॉम 25 जून 2015 फॉर अर्बन पुअर प्राइम मिनिस्टर आवास योजना वॉज स्टार्टेड हाउसिंग स्कीम्स वेर इम्पॉर्टेड फॉर डेवलप फॉर डवेलिंग पर्पज बट साइमल्टेनियसली दे ऑल्सो क्रिएट एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट भी हो जाता है क्योंकि सपोज आपको 2000 घर बनाना है एम्प्लॉयमेंट का एम्प्लॉयमेंट हो जाता है एट द सेम टाइम जो पीपल जिनके पास घर नहीं है उनको घर भी मिल जाता है ओके नेक्स्ट इज सोशल सिक्योरिटी स्कीम एज अ स्ट्रेटेजी टू रिड्यूस पॉवर्टी इन इंडिया वेरियस सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स आर स्टार्टेड फॉर वर्कर्स अनऑर्गेनाइज सेक्टर फ्रॉम 9th May 2015 अटल पेंशन स्कीम वॉज स्टार्टेड इन विच मंथली पेंशन इज पेड टू पीपल अबाउ 60 ईयर्स अंडर द प्राइम मिनिस्टर सिक्योरिटी स्कीम फॉर पीपल इन द एज टू 18 to 70 एक्सीडेंटल इंश्योरेंस दैट इज 2 lakh वॉज ओपन विद द मिनिमम प्रीमियम ऑफ जस्ट 12 rupees जीवन ज्योति स्कीम वॉज स्टार्टेड विथ 2 lakh लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ऑफ 330 ईयरली प्रीमियम देखिए 2 lakh का प्रीमियम है लेकिन जस्ट 330 रुपया आप अगर चाहें तो आप अपने बैंक में जाके पूछ सकते हैं और ये दोनों इंश्योरेंस का आप लाभ उठा सकते हैं अभी भी ये स्कीम चालू है तो अपने दादाजी दादी के लिए या खुद के लिए भी अगर आप ये जो इंश्योरेंस लेना चाहते हैं एक्सीडेंटल वाला पूरे साल का सिर्फ 12 रुपया और सामने कितना है इंश्योरेंस 2 lakh तो टू सेव गार्ड फार्मर्स फ्रॉम क्रॉप फेलियर प्राइम मिनिस्टर फसल बीमा योजना ये इंश्योरेंस ये बात थी क्रॉप का अभी भी हुआ था कोरोना के वजह से बारिश ज़्यादा हो जाने की वजह से क्रॉप बिगड़ जाता है तब ये जो इंश्योरेंस है ये काम आता है ये इंश्योरेंस आपको ये फार्मर्स को क्या बोलते हैं सफ़र करने नहीं देता है और उनको इस तरह का कुछ ना कुछ हेल्प मिल जाता है तो जन धन योजना थ्रू फाइनेंशियल इंक्लूजन टू हिट द रूट ऑफ द पॉवर्टी एन एम्बिशियस स्कीम प्रधानमंत्री जन धन योजना वॉज इंट्रोड्यूस दिस स्कीम बिगन ऑन 28 August 2014 एंड ऑन द वेरी फर्स्ट डे ऑफ द स्कीम 1.5 crore अकाउंट्स वर ओपन जन धन योजना टिल 8th January द नंबर इंक्रीज टू 12.58 crore वेर इन्वेस्टमेंट ऑफ ₹10,590 crore वॉज जनरेटेड और जन धन योजना में क्या है गवर्नमेंट ने सोचा कि सबसे मेन है ब्यूरोक्रेसी राइट जहाँ भी ऑफिस में है गवर्नमेंट ऑफिस में ही माल प्रैक्टिस होता है या तो फिर बोलो तो करप्शन होता है राइट तो जो बेचारे जो फायदा जो है जो सब्सिडी जो है जो डिस्काउंट है जो बेनिफिट है जो लोगों को पहुँचना चाहिए वो चीज़ पहुँच नहीं रही गवर्नमेंट के तो गवर्नमेंट ने सोचा कि ये जो मिडिल पर्सन को हटाते हुए तो डायरेक्ट ये जनधन योजना से सबको अकाउंट खुलवाया बरोबर जीरो बैलेंस के साथ और गवर्नमेंट का बेनिफिट डायरेक्ट उनके इसमें खुलवाया राइट अब इसमें फीचर भी देखो एक फायदा भी है विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ इंक्रीजिंग बैंकिंग फैसिलिटी पर कैपिटा एंड रिडक्शन इन रीजनल इनइक्वालिटीज दिस योजना वॉज स्टार्टेड एंड द मेन पर्पज वॉज द सब्सिडी गिवन टू पुअर फैमिलीज बाई गवर्नमेंट टू डायरेक्टली गो टू देयर बैंक अकाउंट मेन फीचर ऑफ दिस स्कीम इज दैट द बैंक अकाउंट इज ओपन विद जीरो बैलेंस एंड आफ्टर 5 months ओपनिंग ऑफ अकाउंट ओवरड्राफ्ट फॉर 5000 इज अवेलेबल ये क्या है मैं बता दूँ ओडी ओवरड्राफ्ट मतलब हुआ सर तो आफ्टर 5 months ही कैन विदड्रॉ अप टू 5000 उसके भले बैंक में बैलेंस नहीं होगा लेकिन गवर्नमेंट 5000 का गारंटी देती है देखा आपको ये फायदा होता है अब इससे क्या फायदा होगा मैं बताता हूँ आप 5000 तक रोज के लिए अपने बिजनेस के लिए लारी वाला है तो उसको बहुत काम आ जाएगा राइट ऐसे रोज के लिए जो खर्चा करते हैं सो देट उनके बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करते हैं उनके लिए ये काम आ जाएगा अंडर दिस स्कीम 200 ओपन अकाउंट बिफोर 26 January 2015 ऑल्सो बेनिफिटेड विद लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जो बोला था ना 330 वाला वैसा तो प्राइम मिनिस्टर जनधन योजना इज प्रोमिनेंटली स्कीम फॉर ओवरऑल फाइनेंशियल इंक्लूजन ऑन द अदर एंड इट इज डायरेक्टली ऑन पॉवर्टी बाई प्रोवाइडिंग माइक्रो फाइनेंस एंड बैंकिंग फैसिलिटी वन ऑफ द बेस्ट योजना बोल सकते स्कीम बोल सकते टू रिड्यूस पॉवर्टी सो स्टूडेंट्स आई होप वी हैव फिनिश दिस चैप्टर एंड आई होप यू हैव अंडरस्टूड कुछ भी प्रॉब्लम हो शांति से सुनना ईयरफोन रख के आराम से सुनो राइट आप टेक्स्ट बुक सामने रखो और सुनते जाओ सो दैट आपको समझ पड़े मैंने हर जगह पे एग्जांपल्स दिए हैं वो एग्जांपल्स के साथ आप लिंक करके देखो शायद आपको पैराग्राफ अच्छी तरह समझ पड़े any confusion, any doubt, just write to me in the comment box. I will reply to you. Okay, so have a nice day. अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर और लाइक करो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए प्लीज़ और अगर आप
आपने वो बेल आइकन नहीं दबाया तो अभी दबा दीजिए सो दैट नेक्स्ट वीडियो आपको मिलते जाए और आपके एग्जाम तक का हमारा सपोर्ट चालू रहे। ओके, हैव अ नाइस डे, बाय।